नाज़रीन, हज़रत इब्न सीरीन रहमतुल्लाह ने फ़रमाया है कि ख्वाब में कौन सी 5 वजह पर है: तर कांसी, खुश कांसी, बलगमी, जिसमें खून निकले, जिसमें सफ़रान निकले। अगर ख्वाब में देखे कि कांसते वक़्त बलगम निकली है तो दलील है कि किसी के आगे मौजूदा बला की शिकायत करेगा या माल की शिकायत जो ज़ाया हो गया है। और अगर देखे कि इसको खुश कांसी है तो दलील है कि इसकी शिकायत महाल और बेहुदा से होगी। और अगर देखे कि इसको तर कांसी है तो दलील है कि इसको अपनों से शिकायत होगी। और अगर देखे कि कांसी खून की है तो दलील है कि इसको फर्जिंदों से शिकायत होगी।